हेलो वेलकम बैक गाइस टू दिस चैनल। सो गाइस आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि जैसे कि हमारी जो कार होती है गाइस, उसमें से इंटीरियर में से काफ़ी टाइम में या कुछ टाइम बाद जब हम गाड़ी को यूज़ कर लेते हैं और वो गाड़ी को 4 या 5 साल हो जाते हैं, मोस्टली ये न्यू कार्स में भी आने लगते हैं डिफेक्ट्स। तो हमारे इंटीरियर में से गाइस, खास करके इनसाइड एरिया से, यहाँ से कहीं से भी, मतलब अलग अलग जगह से हमें नॉइज़ सुनने को मिलती है। जो गाइस वो जो नॉइज़ होती है वो बहुत ज़्यादा रैटलिंग काइंड ऑफ नॉइज़ उसको हम कहते हैं, और वो बहुत ज़्यादा चुभने वाली नॉइज़ होती है, खड़खड़ काइंड ऑफ हमें साउंड आती है। वो बड़ी माइन्यूट साउंड होती है, बट वो बहुत इरिटेट करती है जब हम कार को ड्राइव कर रहे होते हैं इन अ हाईवे ऑल्सो और इन अ सच काइंड ऑफ रोड्स वेयर लॉट्स ऑफ डम्प्स आर देयर। सो गाइज आज इस वीडियो में मैं आपको स्पेशली वो बताने वाला हूँ कि आप उस नॉइज़ से कैसे उसको कम कर सकते हो और क्या सॉल्यूशन होने वाला है उस नॉइज़ को कम करने का। तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहने के लिए आज मैं आपको सामने वो लेके आ रहा हूँ गाइज। वो जो प्रोडक्ट होने वाला है वो होने वाला है रस्ट स्मैश। आप ये देख सकते हो मारुति सुजुकी का MGP का ये आता है। और गाइज इसको मेरे को यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट 1 से 2 महीने हो गए हैं और मैं बहुत यूज टू हो चुका हूँ उस प्रोडक्ट का। बिकॉज इसको यूज़ करने के बाद मेरी कार की जो नॉइसेस आती थी वो बहुत ही ज़्यादा, एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि या तो बहुत ही ज़्यादा कम हो गई है या फिर वो बिल्कुल ही हट गई है। और हट किस किस जगह से गई है वो मैं आपको बता दूंगा। अगर इन केस आपकी कार में भी वहाँ से वो नॉइसेस आती है तो गाइज आप ये प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। और यूज़ करने का मैं प्रोसीजर वगैरह क्या रहने वाला है और इसके बेनिफिट्स एंड ऑल वो क्या होंगे वो मैं आप सभी को इसके साथ डिस्कस कर दूंगा। सो गाइज जैसे कि आप देख रहे हो मेरी कार के जो इंटीरियर में से नॉइज आती थी वो मोस्टली आती थी गाइज इस एरिया से। ये जो मेरा एरिया था गाइस, सही है, मैंने इसको काफ़ी वेंडर्स, लोकल वेंडर्स, शॉपकीपर्स को दिखा दिया। सबने, शॉपकीपर्स ने मुझे यही बताया कि यार ये फिटिंग की वजह से जो सुजुकी की गाड़ियां हैं वो कुछ टाइम बाद ऐसी आवाज़ या नॉइस करने लगती है या ऐसा जो भी अनएक्सपेक्टेड रीजंस बताने लगे मेरे को। तो गाइज मैंने क्या किया, मैंने कुछ नहीं किया, मैं इस प्रोडक्ट को लेके आया, मैंने इसको यूज़ किया। तो बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है गाइज इसको यूज़ करने का, आपको कुछ नहीं करना। ये देखो मैंने इसको खोल लिया, हालांकि इसके आगे गाइज एक स्ट्रॉ आता है बट वो स्ट्रॉ मेरा मिसप्लेस हो गया जिसकी वजह से मैं उसको यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ। तो गाइज आपको कुछ नहीं करना, आप देखना इस गाइज, जैसे कि मैंने इसको प्रेस किया और मैं इसको गाइज सिंपली इसको पूरे में ऐसे स्प्रेस कर दूंगा। जब मैं इसको स्प्रे कर दूंगा गाइज पूरे को, तो मुझे अपने साथ एक क्लॉथ रखना है जो कि मैं इसको वाइप आउट करने के लिए यूज करूंगा। इस तरीके से इसको तुरंत ही गाइज मैं वाइप आउट कर दूंगा पूरा अच्छी तरीके से। और आप इस प्रोडक्ट को कहाँ का यूज कर सकते हो गाइज, आपके लिए आप पूरे इस यहाँ से लेके इसको यूज करना स्टार्ट कर सकते हो। आप इसको पूरा यहाँ तक इसको यूज कर सकते हो गाइज प्रोडक्ट को। अगर आपके भी इंटीरियर में से गाइज ऐसी वॉइस सुनाई देती है, कोई नॉइज आती है, तो आपको भी बहुत बेनिफिट मिलेगा और इसका रिलीफ बहुत अच्छा होगा आपकी गाड़ी के लिए। बिकॉज इसमें जो इंटीरियर नॉइस है वो बिल्कुल रिड्यूस हो जाएगी। अब गाइज मैंने मोस्टली सुना है, बहुत लोग कहते हैं कि उनके कार में से यहाँ से भी, इस एरिया से भी कुछ नॉइज आती है या इस एरिया से भी कुछ नॉइज आती है। आपको कुछ नहीं करना गाइज, आपको इसमें भी वही स्प्रे कर देना है जैसे कि होता है और आपकी वो नॉइज बिल्कुल खत्म हो जाएगी। गाइज अगर आप चाहते हैं कि मैं इस प्रोडक्ट के और भी यूजेस आप सभी के लिए लेके आऊँ, ऐसी कोई वीडियो कि आप इसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हो इस प्रोडक्ट को और इसके बेनिफिट्स कैसे ले सकते हो, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि मेरे को ऐसी वीडियो और लेके आनी चाहिए या नहीं लेके आनी चाहिए। और आप अपनी गाड़ी के पूरे इंटीरियर में कहीं से भी अगर आपको गैप दिखता है या कहीं भी आपको कुछ दिखता है जहाँ से आपको लगता है कि हाँ रैटलिंग नॉइज आने का रीज़न मे भी वहाँ से हो, तो आप इसको वहाँ भी स्प्रे कर सकते हो। सो अगर आप चाहते हैं ऐसी वीडियो और देखना तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इस वीडियो के साथ जुड़े रहने के लिए थैंक यू सो मच। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी।